वैसे आज का मौसम देख सकते हैं एकदम शानदार है, मज़ा ही आ गया मेरे को देख के। आप लोग को भी दिखा देता हूँ मैं। इधर देखो गाइस, अभी का मौसम तो काफ़ी ताबड़तोड़ के है। और इधर से जोनी आ रहा है, अभी जाएगा अपना काम में, जो कि जोनी जाने वाला है अभी काम में। ये राजू की गाड़ी है। अच्छा। चल विली मार के दिखा, विली विली मार के दिखा विली। गाइस अभी जोनी विली मारने वाला है, देखते हैं। तगड़ी वाली मौसम की है गाइस इधर, और ये विली मारेगा, देखते हैं। ठीक है। आप लोग देख ही सकते हैं इसका विली। अबे विली वे विली इससे नहीं, यहाँ पर पूरा खत्म हो जाएगा नहीं तो। ऊपर का मौसम तो देखो यार, एकदम कितने तगड़ी वाले व्यू लग रहे हैं। जाएगा अभी अपने काम में, और मैं भी जा रहा हूँ। और इधर का भी मौसम काफ़ी सही है। चलो इसका बिजली दिखाता हूँ अभी कुछ टाइम में। तो गाड़ी से घुमा रहा है अभी गाड़ी को। ले दिखा, ले ले। तो वो तो चला गया। और इधर का मौसम देखो, चलो